If this video gets 1,100 likes, 1,100 likes, if you guys can give this video 1,100 likes, I will go ahead and watch another video by Akshay. Hello, how are you guys doing today? Welcome back to the channel. Today we're gonna watch Women and Gen Z, a comedy routine by Akshay Srivastav. I think this is more like a crowd work sort of a thing, and this is a request by a member. Aur aapko to pata hai, members jo bolte hain wo main karta hun. Members bole to main kya kya na kar jaun is duniya mein. Agar aap abhi tak member nahi bane, to please become part of the family. Please become a zeher ka pyala. Not just subscribe to the channel, but become a member of this channel. We have over 100 members. 100 members, that's crazy. So I am so excited about this. I've never had 100 patreons or members before, so thank you so much. Aap sabka jo member bana hua hai, aur aaj jo log banne wale hain, khule dil se itna mere paas I love you guys, I love you so much. So let's go and check out Women and Gen Z. And if you are a member, you're already watching this before everyone else, and agar aapne comment choda to obviously we will be talking. So yeah, membership ka fayda ye hai ki I know these people are real, they're not bots. Main unse baat kar sakta hu, unhone mujhe jo bola hai main usko sun sakta hu usko, kyunki uske alawa कमेंट्स नहीं पढ़ता हूं. कमेंट्स में इतने सारे आईटी सेल बॉट्स हेटर्स और भी बहुत सारी चीजें होती है, सो आई डोंट वेस्ट टाइम. मैं अपनी मेंटल हेल्थ खराब नहीं करता हूं, बट आई डू लिसन टू मेंबर्स. मेंबर्स क्रिटिसाइज भी करते हैं तो मैं उसको एज अ प्रोडक्टिव क्रिटिसिज्म लेता हूं. यू नो I take it in a constructive way and I listen to it and I apply to it. Yeah, for example, Big Boss के review में एक member ने मुझे बोला कि ईशा के साथ थोड़ी सी ज्यादती हुई है, तो मैंने वो part हटा दिया अपने review से. मुझे शर्म नहीं है मानने में कि मैं गलत हूँ. So yeah, if you're not a member, please become a member if you want to be heard and said and say things that you feel like need to be said. Alright, let's go and watch Women and Gen Z audience interaction. तुमने देखा है, usually ना लड़कियाँ committed ही होती हैं. आप किसी लड़की जानता भी नहीं, फजूल रोज करना शुरू कर दिया. ओके ओके, लड़के तो है ही नहीं उनके. प्रूफ कर दिया, बोल रहा माइंड रीडर अक्षय प्रूफ कर दिया. मगर मैं बताता हूँ ऐसा क्यों होता है कि लड़कियों को हमेशा एक पार्टनर होता है उनके पास, क्योंकि लड़कियां अपने साथ टाइम नहीं बिता पाती. डैम हैवी हैवी ब्रो, फैक्ट फैक्ट दूंगा, फैक्ट दो फैक्ट दूंगा. पहला फैक्ट, सॉलिटरी कन्फाइनमेंट, काला पानी की सजा जो होती है उसमें 90% केसेस लड़कों के होते हैं, क्योंकि अगला टाइम बिता लेगा अपने साथ. और जब उस जेल से लड़कियां निकलती हैं उन पे कैसी मूवी बनती है, मकड़ी रागनी एमएमएस, लड़कों बनती है संजू. कि पहले भी कुछ था, अभी भी कुछ, अभी कुछ है. 300 बंदियों के साथ सोच चुका है. It will give you wings. उड़ जा रहे हैं. इतना खुश आपको पता नहीं है कैसे जोक्स मारने जा रहा हूँ अभी. Oh God. And again another disclaimer. मेरी किसी भी बात से कोई offend मत होना, ठीक है? और अगर offend होते भी हो तो तुम्हारा नुकसान है. मैं पहले बता देता हूँ, ध्यान से देखना. इतनी सी है मेरी. अगर मारने पे आओगे तो ना तुम्हें मजा आएगा ना मुझे. Facts, bro. Akshay, bro, friendly advice from one bro to another bro. Don't drink that shit, bro. Don't drink it. मैंने अपने दोस्त को जाते हुए देखा इस दुनिया से. मेरी आंखों के सामने वो 2 से 3 साल के पीरियड में खराब से खराब होके वो मर गया. उसके पैरों से I don't wanna like be a downer right now. Please don't drink this Red Bull, Monster, all this bullshit. Don't drink. Listen to Ronaldo, he's right. Don't drink all this shit, please. All right, back to the show. इसलिए हाथ रखा है अपने से आगे. स्वीट फ्रेंडशिप ऑफ मेन. लड़कों की दोस्तियों की फिल्टर भी नहीं होता जो बात है ना. जैसे अगर आप दोनों है ना दोस्त हो है, अगर पहला दोस्त दूसरे दोस्त के घर रुकने जा रहे रात को, तो वो लड़की की तरह अच्छी चीजें ऑफर नहीं करेगा कि भाई ये पानी की बॉटल बेड के पास रख दी, ये तकिया ले ले एक्स्ट्रा, यू नो मैंने लाइट भी जला दी है 40% पे कंफर्टेबली सोना है. लड़के का एक कंसर्न होता है भाई कंबल नया हिलाइयो मत. What the fuck?
डायरेक्ट है भाई, कोई स्ट्रेस की बात नहीं है। आप लोग के फोन साइलेंट है सबके? ऑफ कोर्स, किसी चूते का तो बजा दो भैया का, और वो बता रहे मैं था ब्रो। क्या करते हो आप ऐसे? मार्केटिंग किस चीज की? डिजिटल मार्केटिंग। कितना बुरा एक्शन कर रहा है ब्रो। भाई बस दार अब। प्लीज शट अप प्लीज। जाले से हैं। I'm from an elite space. It's called Ghaziabad. Have you heard about it? Ghaziabad. It's very bad. I stay in the west coast of Ghaziabad. West coast of Ghaziabad. I was this guy, guys. Last week Vegas mein tha. Vegas Mall Sector 12 Dwarka. Bola. Hey, to hai. Ab aapne haath jod liye badhiya se. Par mujhe dikh raha hai. Keh raha kya karu main, hila du. Theek hai, chalo ab healthy tarike se hum karenge show ko start. Theek hai sir. Aap phooke hain. तो आप ऐसे ही रहते हैं, मुझे हक कर लो जोर से, अपनी आत्मा का एक अंश मुझे दे दो। क्या कह रहा, आई नहीं रहा। ओ भाई, सो फार रिकॉर्डिंग बहुत अच्छी जा रही है गाइस। ओ गॉड, दिस इज कॉमेडी काउंटी, इट्स नॉट ओयो। कि भाई देखो, मैं कहूँ अच्छी तो है वैसे, मजाक कर रहा हूँ ब्रो, मजाक कर रहा हूँ, अच्छी नहीं है। ठीक है, थोड़ा सा और देखना चाहता हूँ मैं पीछे की ऑडियंस को। सर आप, मैम आप ही से बात कर रहा हूँ मैं, ये जो जैकेट वाले तीन है, आप तीन साथ में, कैसे रिलेटेड है तीनों? ब्रदर इन लॉ, मतलब वो आपके साले साहब है? बिल्कुल। साले साहब कैसे हैं जीजा जी, बढ़िया लग रहे हैं? शादी के टाइम पे कुछ ऊपर नीचे हो गई जीजा जी से, कुछ दहेज वहेज की कुछ बात हुई थी? सर की लव मैरिज थी और मैम आपकी? गुड क्वेश्चन ब्रो। सही है तो अभी बढ़िया है, रेस्ट कर रहे हो तो ये टाइम है शो पे आने का, घर जाके रेस्ट करो। अच्छा सर, आप क्या करते हैं? स्टूडेंट हैं कैट के? ओ ये कोई है जिसने वो किया, जिसने कैट की तैयारी की थी? हमें तो पता ही नहीं चला, किसी का फोन मिला? सर आप पूजा सुनते हैं क्या? आप हर जोक के बाद उससे कह रहे क्या कहा? अच्छा, ठीक है, थोड़ी सी बकचोदी कर लूँ फिर एक और सेट सुनवा दूंगा। ठीक है, तो मैं ना अभी रिसेंटली सोच रहा था कि जब मैं खुद बहुत सैड था तो मैंने सोचा कि ना कभी ऐसा होता है ना, हम ऐसे भगवान से सीधा बात करते हैं कि ये सब हो रहा है, भगवान मेरे साथ ही क्यों, वाई है ना, हम सब ये कहते हैं। तो बेस्ड ऑन माई अंडरस्टैंडिंग मुझे लगता है कि अगर करंट टेक्नोलॉजी को देखूं तो भगवान के पास हम सबकी क्वेरीज डीएम में जाती है, एंड बेस्ड ऑन द इनिशियल आर्टिकुलेशन वो एक्शन लेते हैं। क्या ये कि कितने लोगों ने भेजी है वो क्वेरी, मेजॉरिटी, जैसे भगवान की डीएम में गया 140 करोड़ लोगों का मैसेज कि मेलेनी का ब्रेकअप करा दो। नो ब्रेनर। ठीक है, मेरा भी डीएम जा रहा है भगवान। फिर मैं एक दिन यही नीचे खड़ा था, दो जेंजी के लड़के बात कर, जेंजी कौन है यहाँ पे? जेंजी आप जेंजी? या देयर ऑल, जब पूछो तो बताएं, सबको शर्म आ रही है क्या? किडिंग, छुपा क्यों रहे हैं? जेंजी की बॉडी लैंग्वेज में कितना उत्साह होता है तुमने देखा है? दो जेंजी लड़के जब जा रहे होते हैं इतना उत्साह, ऐसे सावन की कोयल की तरह कि भाई तेरे को पता क्या बात है उसकी, सावन की कोयल है, हम शराद के कौए, हम कह रहे भाई पूरी दो पूरी, हमारे कंसर्न सुनते हैं। तो मैं से नीचे दो जेंजी की बातें सुन रहा था, जेन्युइन इशू डिस्कस कर रहे थे यार वो। पहला कहता ब्रो
को पता है मैं 12 बजे सोकर उठा, मेरे डैड आए, मैं मील खा रहा था और कहते रोहन तू तीसरी मील खा रहा है, तू जिम कब जाएगा? एंड मैंने बोला डैड आई हैव टू टेक 5 मील्स एंड 3 टाइम्स आई हैव टू स्लीप, फिर मैं जिम जा सकता हूँ। एंड डैड इस बात से गुस्सा हो गए, ब्रो ब्रो बता किसकी गलती है ब्रो? तो ब्रो ने बोला ब्रो डैड की गलती है ब्रो। और फिर ब्रो ने बोला भगवान मेरे साथ ही ऐसा क्यों? This is the cringiest Gen Z impression I've ever seen. It's pretty accurate, बहुत accurate impression था, और Gen Z को थोड़ा offensive लगा होगा, I'm sure. मैम आपकी क्या होगी query भगवान को? आप ये भगवान के DM में भी Google search करी होगी, live show पे phone को mute कैसे करना है? It's okay. He's so mad. He's so mad. अभी थोड़ा बच्चा कोई बात नहीं, क्या किया आपने अभी पिछले लाइफ में 2-3 साल क्या चल रहा है आपका? अरे क्या बात कर रही है? उसके लड़के से गांजा मांगा कि नहीं? क्या हो गया? है? वो गाना देखा चांद तारे तोड़ रहा हूँ, इतना बढ़िया गाना है। एक टाइम था उसके नीचे टॉप कमेंट होता था शाहरुख खान ने मैनिफेस्ट किया ये सॉन्ग अपने लिए, अब आप खोलो उसमें टॉप कमेंट है शाहरुख भाई लड़के से 100 ग्राम गांजा भिजवा दो। शाहरुख भाई को बुरा लगेगा, लड़कों का दिमाग होता ही चूतिया है क्या? लड़कियों के गाने सुने कितनी डेप्थ होती है, बेपनाह प्यार है आजो तेरा इंतजार तुझे याद ना मेरी आई किसी से अब क्या क्या लड़कों का गाना क्या है नाल मेर लई पैक कर थोड़ी रोटी ऐसा कॉमेडियन नहीं हूं जो किसी की पर्सनल आइडेंटिटी रिवील करे, आप कहोगे निशांत की भी की थी, मैं बताया तू क्यों। मैंने निशांत से पूछा था ये शो लिखने के बाद कि भाई ऐसे एक शो है तेरा नाम ले लूं, क्या था भाई ऐसे मेरी शादी हो गई है यार, मेरे इन-लॉज भी देखते हैं, मुझे स्टोरी सुना, तो मैंने उसे स्टोरी सुनाई, फिर उसे सुन के बस इतना बोला, कहता सही है बाकी इसमें एक सेक्स सीन डाल मेरा। ओके मैंने निशांत की कहानी नहीं सुनी है। आई थिंक अक्षय इज अ वेरी फनी कॉमेडियन, आई कैन ऑलरेडी टेल दैट जस्ट बाय हिज डिमीनर ऑन स्टेज, ऑल्दो ही वाज मेकिंग सम वेरी सिली मिस्टेक्स लाइक वॉकिंग आउट ऑफ द स्पॉटलाइट, व्हाई वर यू डूइंग दैट ब्रो? आई एम श्योर जब इसने वीडियो देखी होगी इसको ऑलरेडी खुद ही समझ में आ गया होगा मेरे बोलने की जरूरत नहीं है, बट आई स्टिल गो अहेड एंड से इट बिकॉज़ देयर आर सो मेनी मोमेंट्स वेयर ही जस्ट वॉक्स आउट ऑफ द स्पॉटलाइट व्हिच इज सो बैड इफ यू आर स्पेशली व्हेन द होल room is dark, ek spotlight hai jo pad gaya aap pe, you stay in that spotlight bro, you are the star of the show, you're the show, so stay in the spotlight, don't go out of the spotlight, visual aesthetic kharab ho jata hai dimag mein logo ka, jo wahan audience baithi unka bhi aur jo youtube pe dekh rahe hain unke liye bhi, so just be more mindful about that, you know, ye aapko mahan farukh the comedian aapko ye advice de raha hai, yeah I know he's a far better comedian and far more experienced than I would ever be, but you know, just my 2 cents. Yeah, I like how BB ki Vine ne baal katwa ke stand-up comedian banne ka soch liya aur usko laga hame pata nahi chalega. Just because tune apna naam change kiya, iska matlab ye nahi hame pata nahi chalega ki tu kaun hai. Joke start hua boy ka ke ladkiyan sari committed hoti hain aur ladke sare single hote hain. Aur shuru mein to banta tha roast ke bro, is chakal pe to ladki yahi bolegi ki main committed hu bhai, tere saath nahi gaya. But ladke ne jo proof kar diya na wahan pe khade hoke. Single, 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 single. Aap single ho? Nahi. Aap single ho? Nahi. 5 ladke single, 3 ladkiyan non-single. To best crowd interaction, behtreen kar diya. I like kisne even title mein aur even when he was talking about, he didn't say audience, he didn't say crowd work. He said audience interaction. Different. Crowd work ka jo keyword hai, wo bahut use ho chuka hai. To boy ne socha ki naya keyword dalenge, wo hai audience interaction. Very good. Very well done. I really like how he was trying so hard not to make an offensive joke about the brother-in-law, kyunki bahut ajeeb sa ek wo dynamic hai is waqt ki behan, bhai aur uska husband saath baithe hain. You can't make those jokes that you were thinking of, bro. I think we know, I think meri audience, aapki audience, hum sabko pata hai ki tu kaise kaise jokes soch raha tha us waqt. But props to you for not making those jokes. Unko uncomfortable
करने से अच्छा है क्या वो जोक्स ना ही मार. He tried to do some tasteful ones and they were okay jokes, but जो असल हरामी मवाद जो था ना इसके दिमाग में वो ये बोल नहीं पाया, नजर आ रहा था, साफ नजर आ रहा था. Yeah, I think in all due fairness, this was probably not the best set to react to. As a reaction, I don't think this was the right choice. But then again, that's the cost we pay. हम blind reaction करते हैं, इसीलिए यही होता है कि बस randomly video चला देते हैं और फिर you know जो reaction होता है उस पर वो दे देते हैं. Open direct opinion, I don't hide anything, I don't sugarcoat anything. मैं किसी के फजूल में तारीफ नहीं करता, किसी को खुश करने के लिए नहीं बैठा होता, जो दिल से आता है वो बोल देता हूँ. तो वीडियो भी इसी तरह बस जो सामने आती है वो पिक कर लेता हूँ. Yeah, so I'm पॉजिटिव, आई एम डेड श्योर कि इसका जो बाकी वीडियोज हैं दे आर मच फनियर, दे आर मच मोर ऑर्गेनाइज एंड प्रॉपर. क्राउड वर्क इज समटाइम्स हिट समटाइम्स मिस, यू नो इट समटाइम्स इट वर्क्स समटाइम्स इट डजंट वर्क एज वी सॉ इन दिस वन. या बट ओवरऑल आई थिंक आई लाइक दिस कॉमेडियन, आई एम डेफिनेटली गोना वॉच मोर ऑफ इट.